सिमिलर से लग रहे हैं, सबका डिजाइन स्टेटमेंट ऐसा मिलता जुलता सा लग रहा है। इस वाले स्मार्टफोन के अंदर भी वो सैमसंग का अपना यूजुअल आता है, एक सुपर एमोलेड 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले, तगड़ी बड़ी बैटरी, एक नेक्स्ट लेवल कैमरे में भाई नाइट मोड में काफी फ्लैगशिप वाली चीजें ऐड कर रखी, और उसके साथ एक सैमसंग अपना एक्सोनोस वाला प्रोसेसर। इस सेम इसमें भी आपको देखने को मिल जाता है। बड़े एक चीज है जिसमें टक्कर सबसे ज्यादा मुश्किल, वो है सॉफ्टवेयर। खोल के देख लेते हैं हम। इसमें सैमसंग की यूजुअल जो पैकेजिंग होती है, एक सिम इजेक्टर केबल इसके अंदर, कोई चार्जर नहीं है, अपना स्मार्टफोन रखा हुआ है। वो पीछे की साइड अगर देखो पूरा ऐसे रेनबो वाली फील आ रही है। अगर आप सिल्वर वाला देख रहे हो, ब्लू वाला देखो तो थोड़ा तो डिफरेंट डिजाइन है। बैक साइड पे 3 कैमरे सेटअप दे रखा है, फ्लैश वाला साइड में दे रखा है। और अगर मैं इसको कंपेयर करूं साथ में भाई सैमसंग का कोई फ्लैगशिप अगर मैं रखूं, तो भाई बहुत ही एक सिमिलर डिजाइन लैंग्वेज है, बट है सब कुछ पूरा प्लास्टिक या पॉलीकार्बोनेट।